आज की वीडियो में हम जानेंगे सूखी खांसी को ठीक करने के 3 ज़बरदस्त सिरप के बारे में। ये बहुत फेमस सिरप है जो ड्राई कफ को ठीक करने के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं और इनका रिजल्ट भी काफ़ी कमाल का देखने को मिलता है। तो इनके बारे में आप सबको ज़रूर पता होना चाहिए। सब कुछ अच्छे से जानेंगे इन तीनों सिरप के बारे में, कैसे यूज़ किए जाते हैं, कौन सी कंडीशन में यूज़ करते हैं और डोज कैसे लेनी है। ये सभी बातें आज हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे, तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे जिडेक्स सिरप के बारे में। जिडेक्स सिरप वोकार्ड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और 100 ml की इसकी एक बोतल होती है जिसका MRP 144 रुपये होता है और इसमें आपको 2 साल्ट देखने को मिल जाएंगे, क्लोरफेनार्मिन मैलेट, डेक्स्ट्रोमेथोर्फान, हाइड्रोब्रोमाइड। जिडेक्स बहुत ज़्यादा फेमस सिरप है जो ड्राई कफ को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है। अगर किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा सूखी खांसी आ रही है, सूखा धसका लग रहा है, खांसते खांसते गले में दुखन या सूजन आ गई है, तो उसमें यह सिरप आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। जिडेक्स सिरप सूखी खांसी को काफ़ी अच्छे से ठीक करता है और गले की दुखन या सूजन को भी कम कर देता है। सूखी खांसी को ठीक करने में यह सिरप काफ़ी कमाल का रिजल्ट देता है। इस सिरप से आपको सूखी खांसी में बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और सूखी खांसी होने की वजह से कुछ एलर्जी सिम्टम्स भी आ जाते हैं, जैसे रनी नोज, वाटरी आइज, स्नीजिंग, थ्रोट इरिटेशन। इस तरह के सिम्टम्स को भी ये सिरप ठीक कर देता है। अब हम जानेंगे इसकी डोज के बारे में। इसे आप सुबह शाम 2-2 ढक्कन ले सकते हैं और ज़्यादा कफ होने पर 3 टाइम भी ले सकते हैं और छोटे बच्चे 1-1 चम्मच 3 टाइम ले सकते हैं। अब हम जानेंगे इसके प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ। अगर आपको लीवर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो ऐसे में आप इस सिरप को ना यूज़ करें, क्योंकि ऐसी कंडीशन में साइड इफ़ेक्ट आ जाते हैं। इसके अलावा प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग लेडी भी इस सिरप को ना यूज़ करें, ऐसी कंडीशन में भी साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं। ऐसे में आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही यूज़ करें और इस सिरप को आप ओवरडोज में ना यूज़ करें और किसी भी मेडिसिन को यूज़ करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी चेक कर लें। अब हम जानेंगे इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो नोज़िया, अपसेट स्टमक, रैश, इस तरह का कॉमन साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन को आ जाता है जो 1-2 दिन में ही ठीक हो जाते हैं। अब हम जानेंगे एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बारे में। ये भी बहुत ज़्यादा फेमस सिरप है जो आपको सभी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाएगा और इसमें आपको 3 साल्ट देखने को मिल जाएंगे, फेनिलेफ्रिन, क्लोरफेनार्मिन मैलेट, डेक्स्ट्रोमेथोर्फान, हाइड्रोब्रोमाइड। इस सिरप को भी ड्राई कफ हो जाने पर यूज़ किया जाता है। अगर किसी पर्सन को सूखी खांसी हो रही है, खांसी कुछ दिनों से हुई है या पुरानी है, ये सिरप आराम से ठीक कर देता है और इस सिरप को डॉक्टर भी बहुत ज़्यादा पेशेंट को रिकमेंड करते हैं। अगर आप किसी क्लिनिक या मेडिकल स्टोर पर जाओगे तो वो आपको ड्राई कफ को ठीक करने के लिए एस्कोरिल डी प्लस सिरप दे सकता है, क्योंकि इस सिरप का बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलता है। ड्राई कफ के साथ साथ ये कोल्ड को भी ठीक करता है। नज़ला जुकाम हो जाता है, नज़ले की वजह से आंखों से पानी आने लगता है, छींकें बहुत ज़्यादा आती है, नाक बहने लगती है, गले में दुखन होने लगती है, इस तरह की समस्या को भी ये सिरप आराम से ठीक कर देता है। ड्राई कफ और कोल्ड को ठीक करने के लिए ये सिरप बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इसकी डोज की बात करें तो इसे भी आप सुबह शाम 2-2 ढक्कन ले सकते हैं और ज़्यादा कफ होने पर 3 टाइम ले सकते हैं। अब हम जानेंगे इसके प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ। प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग लेडी इस सिरप को ना यूज़ करें, क्योंकि ऐसी कंडीशन में साइड इफ़ेक्ट आ जाते हैं। इसके अलावा लिवर और किडनी वाले पेशेंट भी इस सिरप को ना यूज़ करें, ऐसी कंडीशन में भी साइड इफ़ेक्ट आ जाते हैं। और इस सिरप को भी आप ओवरडोज में ना लें और किसी भी मेडिसिन को यूज़ करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी चेक कर लें। और इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो नोज़िया, वोमिटिंग, लूज ऑफ एपेटाइट, हेडेक, इस तरह का कॉमन साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन को आ जाता है जो 1-2 दिन में ही ठीक हो जाते हैं। अब हम जानेंगे कोडिस्टार डीएक्स सिरप के बारे में। कोडिस्टार डीएक्स भी बहुत अच्छा सिरप है जो मैनकाइंड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और इसमें आपको 2 साल्ट देखने को मिल जाएंगे, क्लोरफेनार्मिन मैलेट, डेक्स्ट्रोमेथोर्फान, हाइड्रोब्रोमाइड। 100 ml का सिरप होता है जिसका MRP 90 रुपये होता है। कोडिस्टार डीएक्स सिरप भी ड्राई कफ को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है। ड्राई कफ को ठीक करने में इस सिरप का भी काफ़ी कमाल का रिजल्ट होता है। इसे डॉक्टरों द्वारा भी दिया जाता है और आम लोग भी इसे काफ़ी अच्छे से जानते हैं। सूखी खांसी को ठीक करने में ये सिरप भी काफ़ी कमाल का रिजल्ट देता है और ये सिरप भी एलर्जी सिम्टम्स को आराम से ठीक करता है, लाइक रनी नोज, वाटरी आइज, स्नीजिंग, थ्रोट इरिटेशन, इस तरह के सिम्टम्स को भी आराम से ठीक कर देता है। और इसे भी आप सुबह शाम 2-2 ढक्कन ले सकते हैं।
और प्रिकॉशंस की बात करें तो लीवर, प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग लेडी इस सिरप को ना यूज़ करें, क्योंकि ऐसी कंडीशन में साइड इफ़ेक्ट आ जाते हैं। ऐसे में आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही यूज़ करें। और किसी भी मेडिसिन को यूज़ करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी चेक कर लें, और किसी भी मेडिसिन को कभी भी ओवरडोज में ना लें। अब हम जानेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो नोज़िया, अपसेट स्टमक, रैश, इस तरह का कॉमन साइड इफ़ेक्ट एक आध पर्सन को आ जाता है। अब इनमें से कोई सा भी सिरप आप यूज़ कर सकते हैं। इनमें से जो भी आपके स्टेट में, ज़िले में या गांव में अवेलेबल है, आप कोई सा भी सिरप ले सकते हैं। तो दोस्तों, आज हमने जाना ड्राई कफ को ठीक करने वाले 3 ज़बरदस्त सिरप के बारे में। इन सिरप का काफ़ी कमाल का रिजल्ट होता है। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपकी समझ में आ गई होगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।